Hello everyone, welcome to Transform to Bliss. This is me dietitian Kavita Sharma and I wish you all a very happy new year. जैसा कि आपने हमारी लास्ट वीडियो में देखा था कि हम एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं जो हेल्थ से रिलेटेड है, हेल्दी रेसिपीज से रिलेटेड है। तो क्यों ना हम न्यू ईयर की शुरुआत एक मीठी रेसिपी के साथ करें जो हेल्दी भी है, प्रोटीन रिच भी है। अगर आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करिए और एवरी सैटरडे एंड संडे हम एक न्यू रेसिपी के साथ आएंगे। तो आप शुरुआत करते हैं हम एक हेल्दी रेसिपी के साथ जिसका नाम है रागी प्रोटीन लड्डू। फर्स्ट इंग्रेडिएंट है रागी, जिसे फिंगर मिलेट्स भी बोलते हैं और नाचनी का आटा भी बोलते हैं। रागी इज अ ग्रेट सोर्स ऑफ कैल्शियम। इसके 100 ग्राम्स में 370 mg ऑफ कैल्शियम हमें मिलता है, जो कि मोर देन अ मिल्क है। इसमें विटामिन ए और B1, B2 और B3 भी होता है। फाइबर में रिच है, ये प्रोटीन में भी रिच है और कार्बोहाइड्रेट्स इसमें हमें 88 ग्राम्स मिलते हैं। सो ओवरऑल रागी जो है एक ग्लूटेन फ्री ग्रेन है जो एक ग्रेट सोर्स ऑफ फाइबर है, जो कि हमारे वेट लॉस में हेल्प करता है, हमारे डायबिटीज में हेल्प करता है, बिकॉज ये एक लो GI फूड है जिसके खाने की वजह से हमारा जो ग्लूकोज लेवल्स है, ब्लड लेवल्स है, वो इंक्रीज नहीं होते। तो ये हमारी डाइट में होने बहुत जरूरी है। हमारे स्किन की ग्लोइंग के लिए बहुत अच्छा है, एंटी एजिंग ही भी है। सेकेंड इंग्रेडिएंट है हमारे डेट्स। ये मैंने डीसीड किए हैं, इसके सीड्स निकाले हैं। जो डेट्स होते हैं वो नेचुरल शुगर होता है, इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो है वो कम होता है। इसमें 75 ग्राम से ज्यादा कार्ब्स मिलते हैं। 7 ग्राम इसमें जो है फाइबर होता है, प्रोटीन भी होता है। इट्स रिच इन एंटीऑक्सीडेंट्स एंड दे कंटेन मैग्नीशियम, कॉपर, पोटेशियम, कॉपर, आयरन, विटामिन बी ऑल्सो। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है आलमंड्स और कैश्यू नट्स। इसके बेनिफिट सबको ही पता है। दे आर ग्रेट सोर्स ऑफ फैट्स जो कि हमारी बॉडी की रिक्वायरमेंट है। इसमें हमें फाइबर भी मिलता है, विटामिन ई भी मिलता है, राइबोफ्लेविन, कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम, ये सारे के सारी चीजें इसमें मिलती हैं। कैश्यू नट्स इज अ ग्रेट सोर्स ऑफ आयरन, मैग्नीशियम, जिंक, कॉपर, फॉस्फोरस। तो ये सारे ही मिनरल्स हमारी बॉडी के लिए नेसेसरी है। तो जब भी हम कोई डाइट रेसिपी बनाते हैं तो सबसे पहले हमें उसका मेजरमेंट जानना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज विदाउट मेजरमेंट हम नहीं बता सकते कि इसमें क्या न्यूट्रिशन वैल्यू आएगी। तो सबसे हम पहले जो रागी का आटा लेंगे वो लेंगे 1 कप, दैट इज़ अराउंड 90 ग्राम्स। इसे हम एक पैन में ड्राई रोस्ट के लिए ऐड करेंगे। इसे धीरे धीरे आपने चलाना है लो फ्लेम पे, ताकि ये नीचे से जले नहीं। ये बीच बीच में आप इसे चेक करते रहिए। ये अब थोड़ा सा कलर इसका चेंज हो गया, थोड़ा डार्क हो गया। यू कैन सी ये ड्राई रोस्ट हो गया है ऑलमोस्ट। अब आप इसको दूसरे कंटेनर में शिफ्ट करेंगे और हम नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो है वो ड्राई रोस्ट करेंगे। नेक्स्ट हम यूज़ करेंगे आमंड्स। ये हमने 50 ग्राम्स ऑफ आमंड्स लिए हैं जो हाफ कप हैं। अगर आपके पास मेजरिंग के लिए कोई चीज़ नहीं है तो आप 50 आमंड्स जो हैं गिन के वो डाल सकते हैं। इसको हम ड्राई रोस्ट करेंगे। नाउ नेक्स्ट इंग्रेडिएंट इज कैश्यू नट्स। ये भी आपने 50 ग्राम्स ही डालने हैं, और अगर आपके पास मेजरिंग कप्स नहीं है, हाफ कप नहीं, तो आप इसको 45 to 50 के बीच में इसका रेशो है वो आप ले सकते हैं। इसको भी हम ड्राई रोस्ट करेंगे। तो इसको अच्छे से चलाते रहिए बीच बीच में और इसको ड्राई रोस्ट करेंगे। इनका अपना नेचुरल ऑयल है, तो हम कोई भी तरह का जो है ऑयल यूज़ नहीं करेंगे। नाउ यू हैव टू ऐड 3 tablespoon of sesame seed, white sesame seeds। इसे भी आप ड्राई रोस्ट करेंगे। तो यू कैन सी ये ड्राई रोस्ट हो गए हैं और आपको इनका कलर में भी चेंज दिख रहा होगा। सेसमी सीड भी बहुत ही हेल्दी होते हैं और ये आपकी पूरे ओवरऑल हेल्थ के लिए बहुत ही
यूज़फुल हैं। तो सेसमे सीड को इस सीज़न में डालना इज़ लाइक वेरी गुड फॉर योर हेल्थ। ये भी अच्छा सोर्स ऑफ फाइबर है एंड ये लो कोलेस्ट्रॉल है और हेल्प करता है आपके कोलेस्ट्रॉल को मेंटेन करने में, आपके ट्राइग्लिसराइड्स को कम करने में। इट इज़ ऑल्सो अ ग्रेट सोर्स ऑफ प्रोटीन, आपके बोन्स के लिए हेल्दी है बिकॉज इट्स ऑल्सो अ ग्रेट सोर्स ऑफ कैल्शियम। तो इसमें भी काफ़ी तरह के मिनरल्स जो हैं वो हमें मिल जाते हैं। सो अब इसको हम एक शिफ्ट करेंगे बोल में और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और उसके बाद हम इसको ग्राइंड करेंगे। नाउ द नेक्स्ट स्टेप इज, जो भी हमने डीसीडेड डेट्स लिए थे इनको हमने ग्राइंड करना है और एक पेस्ट बनानी है। इसमें कोई भी लिक्विड नहीं डालना है, ये ऑलरेडी सॉफ्ट है तो अपने आप ये पेस्ट बन जाएगा। नाउ यू हैव टू ऐड ऑल द ड्राई फ्रूट्स जो हमने अभी ड्राई रोस्ट किए थे। इसको फिर से हमने एक फाइन पेस्ट में बनाना है और इसको धीरे धीरे पल्स करते हुए हमें ग्राइंड करना है। सो हम इसे अब मिक्स करेंगे। ये मैंने जो पहले आटा जो ड्राई रोस्ट किया था वो लिया है। तो मैं यहाँ पे 2 टाइप के लड्डू बनाऊंगी, तो इसलिए मैंने आधा फ्लावर अभी यूज़ किया है और ये जो हमने डेट्स और ड्राई फ्रूट्स का जो ये पेस्ट बनाया है ये भी मैं इसमें आधा यूज़ करूँगी और आधा आपको दूसरे लड्डू में डाल के दिखाऊंगी। सो यू कैन सी ये स्टिकी कैसे है बना है, तो ये आपके जो लड्डू को बाइंड करने में बहुत हेल्प करेगा। तो आधा पोर्शन हमने ये लिया है, अब हम इसे बाइंड करेंगे जैसे हम आटा गूंथते हैं वैसे ही। अब इसमें हम ऐड करेंगे पीनट बटर। आपके पास अगर पीनट बटर नहीं है या मार्केट में बहुत ही शुगर बेस्ड आता है तो आपने एक तो ये ध्यान रहना, आप जो भी कंपनी का यूज़ करें उसमें एडेड शुगर, रिफाइंड शुगर नहीं होनी चाहिए। तो जो मैं पीनट बटर यूज़ करी हूँ ये होममेड है, इसमें जैगरी है और देसी घी का यूज़ है। तो इसमें हम ऐड करेंगे पीनट बटर। तो ये आपकी जो लड्डू है ये प्री वर्कआउट और पोस्ट वर्कआउट के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। एज अ मील आप इसे लेंगे तो 3 टेबलस्पून मैं इसमें यूज़ करूँगी। एंड नाउ यू हैव टू मेक अ डो। इसके हम लड्डू बनाएंगे। तो ये ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं हो जाए। इसमें मैं थोड़ा सा टेस्ट के लिए और हेल्थ के लिए भी बेनिफिशियल है दालचीनी का पाउडर ऐड करूँगी। अब आपको हल्के से हाथ अपने ग्रीस करने हैं देसी घी से और इसके लड्डू बनाने हैं। तो इसको आप ऐसे हल्के हल्के बाइंड करेंगे और गोल गोल घुमाएंगे तो ये आपके लड्डू बन जाएंगे। आप इसकी कोई भी फॉर्म कर सकते हैं, शेप जो भी आपको इंटरेस्टेड हो, जो भी आपको अच्छी लगे। सो दिस इज़ हाउ यू हैव टू मेक द लड्डूज। सो यू कैन सी इसमें हमने कोई भी ऑयल यूज़ नहीं किया है और इसमें अपने नट्स का, सीड्स का नेचुरल ऑयल है तो ये अपने आप ऑटोमेटिकली बाइंड हो जाएंगे। एंड यू कैन सी ये बिल्कुल ऑयल ऐसे लग रहा है कि ऊपर ऊपर ऑयल है जबकि हमने ऑयल में नहीं बनाया है। सो दिस इज़ हाउ यू हैव टू मेक द लड्डूज। और छोटे छोटे बिल्कुल लेमन साइज के लड्डू बनाने हैं बिकॉज हम इसका एक एक लड्डू का आपको बताएंगे कि एक लड्डू में आपकी कितनी कैलोरीज, कितना ग्राम प्रोटीन्स, फाइबर, कैल्शियम कैसे जा रहा है। तो डाइट के अकॉर्डिंग जब हम खाएंगे तो मेजर करके खाएंगे कि कितना अमाउंट ऑफ कैलोरीज और कितने ग्राम लड्डू में क्या क्या बेनिफिट्स आपको मिलेंगे। तो आपका 1 वीक ये लड्डू जो है वो चलेंगे। एवरी डे यू कैन कंज्यूम 1 लड्डू और आप इसका स्मॉल बैचेस बनाइए, बहुत ज़्यादा दिनों तक स्टोर मत करिए बिकॉज सब फ्रेश इंग्रेडिएंट्स हैं। सो दिस इज़ हाउ यू मेक द लड्डूज। एंड एक दूसरे लड्डू की भी रेसिपी मैं आपको भी बताऊंगी। तो नेक्स्ट लड्डू के लिए हमारे जो इंग्रेडिएंट्स हैं उसमें मिक्स सीड्स जाएंगे जिसमें फ्लैक्स सीड्स, सनफ्लावर सीड्स और पम्पकिन सीड्स होंगे। ये आपने 30 ग्राम्स लेने हैं। अगर आपके पास मेजरिंग स्पून्स नहीं है तो आपने 10 ग्राम्स जो हैं वो ईच सीड्स लेने हैं। साथ ही साथ हम इसमें यूज़ करेंगे कसा हुआ नारियल, सूखा नारियल, आप फ्रेश भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें हम यूज़ करेंगे 10 ग्राम्स ऑफ किशमिश और दालचीनी का पाउडर। तो इसको हमने फिर से ड्राई रोस्ट करना है लो फ्लेम पे। तो सारे सीड्स को आपने ड्राई रोस्ट करना है। तो ये हम 50 ग्राम्स ऑफ रागी के आटे के लिए बना रहे हैं। अगर आप 100 ग्राम में बनाएंगे तो आप इसको
ज़्यादा भी कर सकते हैं। सो मिक्स सीड्स के अपने बेनिफिट्स हैं। फ्लैक्स सीड्स जो है वो ओमेगा 3 रिच है, इसमें अल्फा लिनोलिक एसिड होता है जो आपके डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छा है, आपकी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है, कोलेस्ट्रॉल को मेंटेन करने में भी हेल्प करता है। प्लस इसमें जो है आपके मोनो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स होते हैं और जिसमें ओमेगा 3 ओमेगा 6 दोनों नेचुरली फॉर्म में हैं। प्रोटीन इसमें बहुत अच्छा होता है और फाइबर रिच भी होते हैं। साथ में जो हमने यूज़ किया है इसमें सनफ्लावर सीड्स, ये भी थायराइड पेशेंट्स के लिए बहुत अच्छा है। थायराइड पेशेंट्स इसको यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही साथ हमने पम्पकिन सीड्स भी इसमें ऐड किए हैं जो वो भी आपको जो है बहुत अच्छा फाइबर देता है, प्रोटीन रिच है, ओमेगा 3 है, इसमें मैग्नीशियम और फॉस्फोरस भी होता है। तो ये भी प्लांट बेस्ड हैं। इसमें फाइटो एस्ट्रल्स भी होते हैं जो आपके ब्लड कोलेस्ट्रॉल को नेचुरली लोअर करने में हेल्प करते हैं और गुड कोलेस्ट्रॉल को रेज करते हैं। तो ये सारे सीड्स अपने आप में एक रिच इन एंटीऑक्सीडेंट्स हैं जिनका डेली लाइफ में यूज़ होना बहुत ज़रूरी है। इसे ड्राई रोस्ट करके हमने इसको भी ग्राइंड करना है और फिर मिक्स करना है। सो ये जो हमने आटा बचाया था ड्राई रोस्ट, इसमें अब हम जो ये सीड्स हमने जो ड्राई रोस्ट किए थे इसको हम इसमें मिक्स कर देंगे। और इसमें खजूर भी है और जो पहले वाला जो खजूर का पेस्ट था वो भी है। तो इसको भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको गूंद लेंगे। थोड़ा सा हम इसमें दालचीनी का पाउडर डालेंगे। दालचीनी भी ब्लड शुगर लेवल्स को कंट्रोल करने में बहुत हेल्प करती है। तो जिनको शुगर है, जो पीसीओडी के क्लाइंट्स हैं, थायराइड पेशेंट्स हैं, वो सब इसको यूज़ कर सकते हैं। इसमें भी हम 2 to 3 टेबल स्पून जो है वो पीनट बटर डालेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आपको पीनट नहीं पसंद तो आप अवॉइड कर सकते हैं। बट इसमें एडेड हमने जो डाला है ये सीड्स के हैं, प्लस इसमें कोकोनट भी डाला है। तो कोकोनट भी अपने आप में बहुत ही हेल्पफुल है, कोकोनट का यूज़ करना भी ज़रूरी है। तो जो भी थायराइड पेशेंट है वो पीनट को अवॉइड कर सकते हैं, बिकॉज थायराइड में पीनट जो है वो हम नहीं यूज़ करते हैं इतना। तो आप विदाउट पीनट्स आप डेट्स के साथ इसको बाइंड करके बना सकते हैं। सो इसको भी उसी की तरह से हमने अच्छे से गूंदना है और इसके छोटे छोटे लड्डू बनाने हैं और उसके बाद हम इसको कोकोनट पाउडर से कोट करेंगे। सो ये हमारे लड्डू बनके रेडी हैं। सो लेट्स सी कि एक लड्डू हमने कितने ग्राम का बनाया है। एक लड्डू हमारा 20 to 22 ग्राम्स के अराउंड बनेगा, बिकॉज थोड़ा सा वेट वेरी करता है। सो ये हम एक और देख लेते हैं। यस, 20 to 23 ग्राम्स के अराउंड जो है वो एक लड्डू आएगा। हाय, सो ऐसी हेल्दी रेसिपीज के लिए आप हमें फॉलो करते रहिए और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलिए। सो नेक्स्ट वीडियो में हम रागी से ही रिलेटेड और भी रेसिपीज लेके आएंगे। आप उसे कैसे अपने हेल्दी ब्रेकफास्ट में यूज कर सकते हैं, इसका अच्छा न्यूट्रिशन से आप कैसे हेल्थ के बेनिफिट्स ले सकते हैं और अपना वेट लॉस कर सकते हैं, अपने डायबिटीज में इसे कैसे आप इसको इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। तो बहुत सारे डाइट प्लान्स के साथ हम आपसे दोबारा मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जो हमारी सैटरडे और संडे को आएगी। सो तब तक आप हमें फॉलो करिए, हमारी और वीडियोस देखिए, सब्सक्राइब कीजिए। एंड अगर आपका भी कोई हेल्थ कंसर्न है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए ताकि हम उसे भी कवर करके उसके बारे में आपको बता पाएं। सो स्टे ट्यून्ड, थैंक यू, बाय बाय एंड हैप्पी न्यू ईयर वंस अगेन।